एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली गरम मिली मुक्ति आसंता 24 घंटा मध्य यह सब राज्यगुड़िक अधिक अधिक मात्रा वर्षा हो आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर सूचना प्रदान कर तो आगामी ओडिशा केउं केउं सब जिले में अधिक अधिक मात्रा वर्षा और खरा रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखुँ, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल में आप पाइपर। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ सूचना मिली देश में ग्रीष्म प्रभावित होता बेले लोक मैंने पीड़ित होता आगामी दिन में आराम पाइबा जाउछन्ते। पाणीपाग विभाग कही प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव प्रकोप धीरे धीरे कमिबाकू जाउछि एवं केरल मौसुमी पर स्थिति अनुकूल रही। पाणीपाग विभाग अनुसार हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली एवं पंजाब रे अधिकांश अंचल में भीषण लू प्रवाहित होता बेले पश्चिम उत्तर प्रदेश, पूर्व मध्य प्रदेश, सीमांचल प्रदेश, पश्चिम मध्य प्रदेश, पूर्व उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जम्मू एवं छत्तीसगढ़ विभिन्न अंचल में लू स्थिति जारी रही। आसंता 24 घंटा मध्य केरल में मौसुमी आसवाई पाग अनुकूल रही पाणीपाग विभाग कही। समय दक्षिण अरब सागर में किछि अंश मालदीप एवं कोमेरियन अंचल में, अवशिष्ट अंश लाक्षाद्वीप अंचल में किछि अंश, दक्षिण पश्चिम एवं बंगोपसागर किछि अंश, उत्तर पूर्व बंगोपसागर एवं पूर्व बंगोपसागर किछि राज्यगुड़िक मौसुमी छुईवा पाग अनुकूल रही जमापड़ी। पाणीपाग विभाग अनुसार आसंता 5 दिन मध्य बिहार, झारखंड, पश्चिमबंग समतल अंचल, ओडिशा रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होबार समान रही बेले मे 31 रु जून 2 तारिख मध्य कालबैशाखी, वज्रपात और घंटा प्रति 30 रु 40 किलोमीटर पवन हम बोली संभावना जमापड़ी। या पूर्व जून मासरे देश में अधिकांश राज्य में तापमात्रा बढ़ी बेले पाणीपाग विभाग कही आईएमडी कही मासर सर्वाधिक तापमात्रा जून मासरे देश में अधिकांश अञ्चल स्वाभाविक ठारू अधिक होबारे संभावना रही। से आपण मैंने अलर्ट रुहतु। आपण मैंने केउ जिल्लार आम वीडियो को देखुंती, आपण अंचल में वर्षा और खरार परिमाण केउं भली रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जानतु। तो यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, वीडियो सांगसाथी मान सहित अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल पर नुआ प्रथम आम चैनल आप वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखुँ, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल में आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वागत ओडिशा।